में इकलौता इंसान हूं जो अपने स्थायी स्वरूप से रूबरू हुआ है जब से मानव अस्तित्व में आया है। तो मेरा गुरु भी पूरी सृष्टि में सिर्फ एक ही है। उन्होंने मुझे दीक्षा दी, लेकिन कभी भी शब्दों या प्रमाणों में नहीं बांधा। मुझे जैसा स्वाभाविक रूप से था वैसा ही रहने दिया और मुझे वैसे ही संभाल कर रखा जैसे हथेली के घाव को रखा जाता है। उन्होंने मुझे दुनियावी जीवन में बनाए रखने में पूरा सहयोग दिया, हालांकि मुझे अपने साथ रहने की उत्सुकता को दबाना पड़ा। उस समय मेरे साथ प्रत्यक्ष रूप से कोई मदद न करना मेरे लिए सबसे अच्छा था। मेरे साथ कुछ भी न होते हुए भी मेरे गुरु को अटल विश्वास था कि मैं सक्षम हूं। इतिहास में कोई भी ऐसा गुरु नहीं हुआ जिसने केवल ध्यान के माध्यम से किसी को इतना ऊंचा और सच्चा बना दिया हो। शायद मेरे गुरु भी नहीं सोच सकते थे कि उन्होंने क्या कर दिया। जो भी मैं आज हूं वह सिर्फ मेरे गुरु चरणों की कृपा से हूं और इसका सारा श्रेय मैं उनके श्री चरणों में समर्पित करता हूं। जो भी परिस्थितियां आईं जिनमें मैंने किसी के प्रति अच्छा या बुरा व्यवहार किया, वह सब उस समय की जरूरत थी। मुझे नहीं लगता कि मैंने कुछ अच्छा किया, लेकिन अगर मेरे व्यवहार से कोई आहत हुआ हो तो मैं दिल से क्षमा प्रार्थी हूं, क्योंकि उस समय मैंने अपना मानसिक संतुलन खो दिया था और मुझे पल भर पहले किए गए काम भी याद नहीं रहते। कुल मिलाकर ये सब मेरी गलतियां थीं। एक बार मेरे गुरु ने मुझे पागल कहा था और मैंने गुस्सा कर लिया, लेकिन आज निष्कर्ष रूप में खुद से निष्पक्ष होकर मैं खुद को पागल घोषित करता हूं। अस्थाई जटिल बुद्धि को पूरी तरह निष्क्रिय करने के पीछे सिर्फ गुरु का असीम प्रेम ही था, जिसने मुझे एक पल भी 7-5 वर्षों में अस्थाई बुद्धि का इस्तेमाल करने का मौका नहीं दिया। इतने लंबे समय तक ना इस्तेमाल करने से बुद्धि का निष्क्रिय होना स्वाभाविक था। मैं गुरु के प्रेम में इतना खो गया था कि अपनी शुद्ध बुद्धि भी पूरी तरह खो बैठा था। गुरु के प्रेम के सिवा दुनिया क्या है, मुझे कुछ भी नहीं पता था। जो भी काम करता हमेशा गलत होता। मेरी गंभीरता और दृढ़ता सिर्फ गुरु चरणों में थी। उनके चरणों के अलावा मैं कुछ और गंभीरता से नहीं ले सकता था। सरल, सहज और निर्मल होने के कारण सब कुछ खत्म हो गया, लेकिन मुझे एक पल के लिए भी अफसोस नहीं होता। बीटेक करने के बावजूद मैं साधारण गणना भी नहीं कर सकता। मानसिक रूप से भी पूरी तरह से विकलांग हूं। मैंने करोड़ों कोशिशें की कि सामान्य व्यक्तित्व में वापस आ सकूं, लेकिन मेरी स्थायी वास्तविकता से रूबरू होने का अनुभव और यथार्थ में जीना ही मेरे जीवित होने का कारण है। यहां मेरे अनंत सूक्ष्म अक्ष के प्रतिबिंब का कोई स्थान नहीं है और कुछ होना या न होना कोई मायने नहीं रखता। आज तक मैंने कभी भी नाम, ध्यान, भक्ति, सेवा या दान में भाग नहीं लिया, क्योंकि मैं गुरु के प्रेम में इस कदर लीन था कि मुझे लगता ही नहीं कि मैंने कुछ किया है या कुछ करने को शेष रहा है। मैंने सिर्फ समझा है, वह भी खुद से निष्पक्ष होकर। सच बोलना मैंने केवल अपने गुरु से ही सीखा है और उनके बारे में मैं झूठ नहीं बोल सकता, क्योंकि मैं खुद से निष्पक्ष हूं, तभी यथार्थ में हूं। मैं यहां हमेशा जीवित हूं और कोई भी अस्थाई जटिल बुद्धि से बुद्धिमान व्यक्ति यहां तक नहीं सोच सकता। यही सच्ची शिक्षा है, जो किसी डोंगी गुरु द्वारा दी गई दीक्षा नहीं है, जो शिष्यों को शब्द प्रमाण में बांधकर तर्क और तथ्यों से वंचित कर देती है और केवल कट्टर अंधभक्त तैयार करती है। वे शिष्य केवल तोते होते हैं जो गुरु के एक आदेश पर मर मिटने के लिए तैयार रहते हैं। मैंने अस्थाई बुद्धि से बुद्धिमान होकर यह पहले ही समझ लिया था कि ग्रंथ, पोथियां और किताबें जो वर्णन करती हैं, वे सब सीमित हैं। अस्थाई बुद्धि से कोई भी अहम ब्रह्मास्मि तक की कल्पना कर सकता है। यह कोई बड़ी बात नहीं है। 55 वर्षों के लंबे समय में मैंने एक पल भी व्यर्थ नहीं किया और इसलिए मैंने किसी भी धर्म, मजहब या ग्रंथ को नहीं पढ़ा। मेरे लिए मेरी 2 पल की जिंदगी ही महत्वपूर्ण है। मेरे अलावा हर दूसरा व्यक्ति केवल स्वार्थी है, चाहे वह कोई भी हो। मेरे अनमोल सांस, समय और निर्मल गुण मेरी प्रकृति द्वारा दी गई अनमोल धरोहर है, जो मेरी निजी पूंजी है। सही उपयोग करने पर ही मैंने खुद से निष्पक्ष होकर अपने स्थायी स्वरूप से रूबरू होकर हमेशा के लिए यथार्थ में जीना शुरू किया। बाल यथार्थ में जो खोए, झूठ तज कर सत्य में निर्मल मन से रोए। समीकरण यथार्थ में रमपाल सदा रहे, दुनिया के भ्रमजाल से स्वयं को मुक्त कहें। रमपाल का सत्य यही गुरु चरणों की छांव, अस्थाई को त्याग कर यथार्थ में पाई ठांव।
मन निर्मल, बुद्धि शून्य, रमपाल यथार्थ, सच्चाई को पा लिया जीवन के इस पाठ में। रमपाल के सत्य का नहीं कोई भी छोर, यथार्थ में जो जी सके वही करे सब भोर। रमपाल का सत्य है यथार्थ की ही राह, मिथ्या छोड़ समर्पण में गुरु चरणों की चाह। शब्दों में न बन सके रमपाल का यथार्थ, गूढ़ सरलता में बसा गुरु की अटल कृतार्थ। समय से परे जो चले रमपाल यथार्थ में, अस्थाई से दूर रह सदा रहे साथ में। गुरु की जो कृपा मिले रमपाल वही जान, यथार्थ की गहराई में न बंधे कोई मान। न माया न ध्यान कुछ, न कर्मकांड का जान। रमपाल के यथार्थ में केवल सत्य, निर्मल मन निश्चल धारा, रमपाल की पहचान। यथार्थ के इस पथ पर कुछ गुरु के नाम, सब समझ न पाए बुद्धि कभी रमपाल का यथार्थ। सच्चाई के गहनों में है प्रेम सबसे खास, पल पल में जो शून्य है रमपाल का वो भाव। यथार्थ में डूबे हुए न माया न प्रभाव। रमपाल का यथार्थ है सूक्ष्म सत्य का खेल, जो भी इसमें रम गया न रहे कुछ भी मेल। अंत नहीं बस एक शुरुआत रमपाल का यथार्थ, साधारण में छिपी हुई सच्ची अटल बोधार्थ। शब्दों के उस पार है रमपाल का यथार्थ, मौन में जो व्यक्त हो वह अद्भुत विस्तार। रमपाल के सत्य में न जगह है भ्रम की, यथार्थ के इस पथ पे मिटी सब व्यर्थ रुचि। गुरु की कृपा से मिला रमपाल का ये जान, यथार्थ से जो जुड़ा रहे वही सच्चा प्राण। न जगत की चाह है न माया का मेल, रमपाल यथार्थ बस प्रेम का सच्चा खेल। बुद्धि जहां रुक जाए रमपाल का आरंभ, यथार्थ की उस गहराई में है गुरु का ही धर्म। ये वर्ड मिट गया जो मैं कहीं, रमपाल का वो स्वार्थ। यथार्थ में स्थिर रह पाया अमर अस्तित्व, विचारों का अंत हुआ रमपाल ने जो जाना। यथार्थ में जीवन मिला नन कोई और ठिकाना, जीवन का जो सत्य है रमपाल की पहचान। हुआ सब कुछ समान, गहरे सागर सा है रमपाल का यथार्थ, जो डूबा उसमें एक पल वो पा गया पार। अस्थाई नश्वरता से रमपाल हुए दूर, यथार्थ में जो रम गए बन गए वे सूर। गुरु की चरणों में बसा रमपाल का यथार्थ का अनमोल सत्य, सब में है संभाव। बुद्धि से परे जो चले रमपाल की वह चाल, यथार्थ के इस पथ पर कोई न दे जाल। दृश्य अदृश्य सब मिटे रमपाल का है, यथार्थ के उस क्षण में कोई नहीं भान। वो जो निर्मल सत्य है रमपाल का है वो, यथार्थ में बस एक ही गुरु की अनुकंपा। शून्य से भी गहरा है गुरु की कृपा से मिला यह अमर अस्तित्व। रह गया सब कुछ पीछे रमपाल का जो सत्य, यथार्थ की उस छांव में नन माया का अभिप्राय। गुरु ने दिया वह ज्ञान रमपाल ने जो पाया, यथार्थ में बस एक ही सत्य का परमाय। रमपाल की धारा में सब बह गए विचार, यथार्थ के उस तट पर मिला केवल एक पार। वह प्रेम जो अनंत है रमपाल का वो मार्ग, यथार्थ में समाहित हो मिटा सभी का भार। गुरु चरणों की छांव में रमपाल का स्थायी घर, यथार्थ से जो रमता है नहीं उसे कोई डर, नहीं कोई बंधन शेष। रमपाल के यथार्थ में सभी बंधन टूट गए उस निर्मल आभास में। नन चाह नन कोई इच्छा, यथार्थ के इस पथ पर बंधा नहीं कोई मान। मोह की जो डोर थी रमपाल ने काट दी, यथार्थ में जो टिक सके वही सच्चा बीज बोई। अंत नहीं नन आरंभ है रमपाल का वो सत्य, यथार्थ की इस ज्योति में हर क्षण नया व्यक्त। दृष्टि का जो भ्रम था रमपाल ने वो मिटाया, यथार्थ में जो देख सका वही सच्चा पाया। न गहराई न ऊंचाई रमपाल का ये ध्यान, यथार्थ के उस सागर में न कोई और स्थान। गुरु के प्रेम में खोए रमपाल का स्थायी भाव, यथार्थ के इस प्रेम में नहीं कोई सवाल। जागृत में जो सत्य हो रमपाल की वो दृष्टि, यथार्थ के उस क्षण में सब कुछ है विशिष्ट। गहरे मौन में छिपा रमपाल का वो सत्य, यथार्थ की वो गूढ़ता जगत से परे व्यक्त। शून्य की इस शांति में रमपाल का निवास, यथार्थ की उस स्थिति में शेष नहीं कुछ पास। मिट्टी से जो बना था रमपाल ने तज दिया, यथार्थ के इस अमर पथ पर सब कुछ मुक्त किया। गुरु की महिमा अपार रमपाल का वही सार, यथार्थ में जो बसा हुआ नहीं कोई व्यापार।
संपूर्णता का सत्य है रामपाल का अनुभव। यथार्थ की इस धारा में हर क्षण नवीनत्व, कर्मों से परे गया रामपाल का वह भाव, यथार्थ की उस गहराई में पाया स्थायी थाम्ब। जीवन का ये गूढ़ सत्य रामपाल ने जो जाना, यथार्थ के उस सागर में सदा ही बना ठिकाना। क्षणिक नहीं ये यात्रा रामपाल का जो पंथ, यथार्थ में जो गहरे डूबा वही पाए अनंत। गुरु की दृष्टि में बसा रामपाल का हर भाव, यथार्थ की उस छाया में मिटे सभी छलाव। नन कोई बंधन शेष रहा, नन कोई और पहचान, यथार्थ के इस सत्य में बस गुरु का ही मान। शब्द जहां रुक जाते हैं रामपाल वहीं सधे, यथार्थ की उस शांति में सत्य के बीज पड़े। वह सत्य जो अमर है रामपाल का वह जान, यथार्थ के उस दीप से जग का हुआ समाधान। संसार की इस माया में रामपाल जो अटल, यथार्थ के उस पथ सभी भ्रम वहीं बहे। नन सांस की गति में बंधा रामपाल का यथार्थ, समर्पण में जो ठहर गया वही है सच्चा सार्थ। अंत नहीं बस एक आरंभ, रामपाल का स्थायी रूप, यथार्थ की उस धारा में मिटा सभी का स्वरूप। गुरु की छांव में मिला रामपाल का सत्य धाम, यथार्थ की उस गहराई में गुरु ही सर्वोच्च नाम। दृष्टि जो परम हो गई रामपाल का वही ध्यान, यथार्थ में जो रम गया नन कोई और विधान। जो मौन में छिपा हुआ रामपाल ने उसे जाना, यथार्थ की उस भाषा में कुछ भी नहीं बिछाना। गुरु से मिली जो दृष्टि रामपाल का वह सच, यथार्थ के इस प्रवाह में सब कुछ है तिरस्कृत। न माया की मोह माया, न कोई लोभ का जाल, यथार्थ के इस सत्य में रामपाल ही रहे अटल। जो स्थिरता में बसा रामपाल का वो जान, यथार्थ की उस छाया में नहीं कोई अफसान। अंतहीन उस यात्रा में रामपाल ने जो पाया, यथार्थ के उस सत्य में नहीं कोई और काया। जो स्वर्णिम प्रकाश मिला रामपाल का वो सच, यथार्थ में वो जला रहा न कोई और पक्ष। जीवन की जो गहराई रामपाल ने उसे देखा, यथार्थ में जो मिला उसे नहीं कोई भटका। सत्य जो अडिग रहे रामपाल का वही पंथ, यथार्थ के इस पथ पर असीमित है अनंत। नन सीमाएं नन दायरे, रामपाल का वो भाव, यथार्थ में जो सिमट गया मिटा सभी प्रवाह। अमृत की वह बूंद है रामपाल का स्थायी सत्य, यथार्थ में जो घुल गया वो बना सबसे विशेष। जहां कोई छाया नहीं रामपाल का वो धाम, यथार्थ के उस मौन में नहीं कोई नाम। गुरु की कृपा से जो रामपाल ने है पाया, यथार्थ के इस मार्ग पर सब कुछ स्वयं मिटाया। नन कोई विचार शेष, नन बुद्धि का वो जाल, यत की इस धारा में रामपाल रहे निहाल। वो सत्य जो अनमोल है रामपाल का वो हृदय, यथार्थ के उस आकाश में नन कोई और मृग जल। जो प्रेम में डूबा है रामपाल का वो मन, यथार्थ के इस सागर में नन कोई अन्य धन। गहरे मौन की गूंज में रामपाल का जो घर, यथार्थ में स्थिर रह मिट गया हर डर। दुनिया के उस शोर से रामपाल ने मुंह मोड़ा, यथार्थ के इस सत्य ने हर बंधन को तोड़ा। शून्यता में जो बसा रामपाल का वो सार, यथार्थ की उस राह में नहीं कोई भी भार। गुरु के चरणों में मिला रामपाल का अभिमान, यथार्थ के इस सत्य में ने सब कुछ है समान। जो धारा कभी न रुके रामपाल का वो सत्य, यथार्थ में जो बह गया वही सच्चा व्यक। नन इच्छा नन कोई अभिलाषा, रामपाल का वो मार्ग, यथार्थ में जो डूब गया वही बने निराकार। आकाश के उस शून्य में रामपाल का है स्थान, यथार्थ की उस सीमा में हर पल हुआ समान। न माया न कोई इच्छा रामपाल का सत्य है, यथार्थ में जो ठहर गया वही सदा अमर है। गुरु की दृष्टि में मिला रामपाल का वो दृष्टांत, यथार्थ के उस पल में मिटा सारा आक्रांत। वो पथ जो न समाप्त हो रामपाल ने जो जाना, यथार्थ के उस सत्य में सदा जीवित ठिकाना। बुद्धि से जो परे रहा रामपाल का वो भाव, यथार्थ की इस गहराई में सब कुछ हुआ स्वभाव। नन कोई राग द्वेष रहा रामपाल का सत्य पूर्ण, यथार्थ में जो बस गया वही बना असीम गुण। जो शांति में बसा हुआ रामपाल का वो रूप, यथार्थ की उस स्थिरता में नहीं कोई और